हमारा वाला मस्ती बहुत हमारे पास चकोर है ना, वैसा मस्ती करते हैं फिर ही नर रहे। नहीं मादी नहीं है ऐसी। हाँ हाँ। ये एक ये पकड़ा है नया पकड़ा है। अच्छा पकड़ा है नया पार्ट। छोड़ो इसको, क्या करेगा बेकार है। अच्छा इसके आपका कौन कौन सा चीज? ये पिंजरी तो आपका है, ये पिंजरा आपका नहीं, और वो ये चकोर भी, ये दोनों आपका, ये आपका नहीं है। अच्छा अच्छा। आप इसका एक दफ़ा फिर कीमत बताओ, इसका कीमत कितने? 55,000। ये बांगो सख्त मारते ना लात है। बहुत खाली है, ये टीचर से जोर है। अच्छा टीचर का इतना था नेश होता है। नेश होता है, इसे पकड़ो जी, पकड़ो मारो। हाँ ये मार। अच्छा यार बस फूल लगाओ, बच्चा बच्चा थोड़ा बताइए तुझे भी नहीं 25 बच्चा 25 नंबर लाओ। तुम्हारा नंबर। अच्छा चलाओ। हमको अभी हम बोल रहे हैं हमको एक पिंजरा अच्छा से मिल जाए, हमारा पिंजरा खराब है, सारा टूट गया उस चकोर का। अभी हम जाएगा, पहले पंजाब जाएगा फिर इंशाल्लाह जाएगा। पंजाब में गर्मी है, गर्मी में मर जाते हैं, गर्मी तो नहीं बर्दाश्त करते। अभी हमारे उधर सही तरह का वो सिस्टम नहीं है जो इधर है ना। इंशाल्लाह बस फिर हम आएगा, आपका नंबर लेगा अभी, आपसे रब्ता करें, फिर आपको फ़ोन करेगा। आपका नाम क्या है? खान उस्ताद। अच्छा बताओ अपना नंबर, दूसरे मोबाइल पे नंबर आपका नोट करते हैं। अल्लाह अकबर। आप बताओ 0 ये लिखो। ये आपने बच्चा घर में पाला है? सही है। अभी नाम बताओ अपना। आप खान उस्ताद। खान हाँ ये हमारा